उस जंगल में सभी पक्षी एक जैसे नहीं थे। कोई दुखी था, कोई सुखी था, कोई अमीर था, कोई गरीब था। उन्हीं गरीब पक्षियों में एक चिड़िया भी थी जो गोरे कौवे का घर का काम किया करती थी। चलो बेटा, गोरी आंटी के घर चलें, वहाँ पे मैं काम करूंगी और तुम मेरे साथ रहना। नहीं मम्मी, मैं नहीं जाऊंगी, गोरी आंटी मुझे डांटती है। बेटा, मैं तुम्हें घर पर अकेली छोड़कर नहीं जा सकती, तुम मेरे साथ चलो। वो चिड़िया अपने बेटे को गोरी आंटी के घर काम करने के लेकर चली जाती है। बेटा, तुम यहाँ बैठो, मैं घर की सफाई कर लूँ, फिर हम चलते हैं। ये क्या चिड़िया इसको फिर साथ ले आई? ये क्या करेगी यहाँ पर? इसके पंजे बहुत गंदे हैं, ये सारा फर्श गंदा कर देगा। नहीं नहीं गौरी, ऐसा कुछ नहीं होगा, मैंने आज ही अपने बेटे को अच्छी तरह नहलाया है। अच्छा ठीक है, चलो अब बातें सुनाती जाओगी, घर का काम भी करोगी, चलो जाओ काम करो। तभी वो चिड़िया घर का काम करने लग जाती है और गौरी का बेटा वहाँ खेलने लगता है। गौरी का बेटा ट्रेन को स्टार्ट कर कर चिड़िया के बच्चे की तरफ भेज देता है। ये रेलगाड़ी कितनी अच्छी है, इसका रंग मुझे बहुत अच्छा लगता है। अरे चिड़िया, तुम मेरी गाड़ी गंदी ना कर देना, मम्मा कहती है गरीब बच्चों के हाथों में कीटाणु होते हैं। ऐसा कहकर जग्गू अपने खिलौनों से फिर से खेलने लग जाता है। गौरी का बेटा वह ट्रेन भूल जाता है और किसी खेल में लग जाता है। और चिड़िया का बच्चा वह ट्रेन को देखकर बहुत खुश होता है। उसे चलाना नहीं आता, फिर भी वो उसे देखता रहता है। पता नहीं चिड़िया के बच्चे के दिमाग में क्या आता है। बच्चा उस ट्रेन को संभाल कर रख देता है। तभी चिड़िया आती है, कहती कुकू चलो बेटा, घर का काम खत्म हो गया है, चलो अपने घर चलते हैं। और वो वहाँ से चले जाते हैं। तभी कुकू कहता है मुझे ट्रेन में से क्या लेना है, मैं अपनी मम्मा के साथ खुश हूँ, मम्मा जैसे कहेगी मैं वैसा ही करूँगा। तभी गौरी का बेटा गौरी से कह रहा है मम्मा मम्मा, मेरी रेलगाड़ी नहीं मिल रही, पता नहीं कहाँ चली गई है। बेटा तुमने कहीं रख दी होगी, तुम्हें नहीं मिल रही होगी। नहीं मम्मा, मैंने कहीं नहीं रखी। बेटा वो चिड़िया के बच्चा आया था, उसने ना चोरी की हो, आजकल गरीब के बच्चे चोरी करते हैं, चलो मैं दिखाती हूँ तुम्हें। तभी गौरी और उसका बेटा जग्गू चिड़िया के घर जाता है और चिड़िया बैठे बातें कर रहे होते हैं। तभी चिड़िया अपने बच्चे को कहती है बेटा, तुम हमेशा मेहनत से काम करना, क्योंकि देखो जब तुम्हारे पिताजी की मृत्यु हुई उसके बाद मैंने मेहनत करके तुमको पाला है। तभी चिड़िया के घर के दरवाजे पर खटखटाया होती है। वह कहती है बेटा तुम रुको, मैं देख कर आती हूँ। अरे मालकिन, तुम यहाँ क्या कर रही हो? चिड़िया, कहाँ है वो चोर जो मेरे बच्चे की गाड़ी चुरा लाया? हाँ आंटी, कुकू मेरी गाड़ी चुरा लाया है। तभी चिड़िया गौरी और उसके बच्चे को घर के अंदर ले आती है। बेटा ये गौरी आंटी क्या कह रही है, तुम उनके बच्चे की गाड़ी चुरा लाई हो? नहीं मम्मा, मैं उनकी गाड़ी चुरा के नहीं लाई, मैंने उनके बेटे की गाड़ी वहीं साइड पे रख दी है। मम्मा मैंने इसलिए वहाँ गाड़ी रखी क्योंकि गौरी आंटी उस टाइम कह रही थी कि तुम्हारे बच्चे चोर हैं, गंदे हैं, और जिस वक्त आपने मुझे चलने के लिए कहा मैं इनको बताना भूल गई और आपको भी। चलो माँ, मैं आंटी के घर पर आपको उनकी ट्रेन दिखाता हूँ। देखा गौरी बहन, मेरा बेटा चोर नहीं है, उन्होंने चीज़ तुम्हारे घर पे संभाल कर रखी है तुम्हारे लिए। तभी चिड़िया का बच्चा सबको साथ लेकर गौरी आंटी के घर चला जाता है। तभी कुकू कहता है मम्मा, वो रही ट्रेन जो देख रहे हो आप, मैंने कोई नहीं चुराई, वहीं पड़ी है। तभी गौरी कहती है बहन मुझे माफ़ कर दो, मैं अपने बच्चे को उस पर बहुत ज़्यादा बोल गई थी। गौरी बहन, गरीब हर कोई चोर नहीं होता, उसको मजबूरी ही चोर बनाती है, लेकिन हम ऐसा संस्कार अपने बच्चों को नहीं देते।